आठ अगस्त दोपहर को अचलपुर में शिवसेना के शहर प्रमुख पवन बुंदेले पर हुए जानलेवा हमले के लिप्त अन्य तीन हमलावरों को परतवाड़ा पुलिस ने बड़ी चतुराई से धर दबोचा पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक राहुल उर्फ कालू घनश्याम यादव रविनगर चेतन ईश्वरदास हिवरकर रविनगर और घनश्याम यादव गटरमलपुरा यह तीनों आरोपी रविनगर के पीछे छिपे होने की गुप्त जानकारी पुलिस को मिली थी परतवाड़ा पुलिस थाने के थानेदार सदानंद मानकर के नेतृत्व में डीबी स्कॉट के पथक ने बड़ी चतुराई से इन तीनों आरोपियों को धर दबोचा बता दे कि घटना के दिन ही अचलपुर पुलिस ने घटना में लिप्त पवन पैदल नामक आरोपी को गिरफ्तार किया था उसके बाद तीन अन्य आरोपियों को भी पकड़ा गया था और 2 सितंबर को परतवाड़ा पुलिस द्वारा तीन और आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया कुल मिलाकर पवन बुंदेले पर जानलेवा हमला करने वालों में से अभी तक अचलपुर परतवाड़ा पुलिस ने कुल सात हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया है परतवाड़ा पुलिस द्वारा पकड़े गए हमलावरों को अचलपुर पुलिस के स्वाधीन किया गया है उन पर अचलपुर पुलिस स्टेशन में अपराध क्रमांक दो सौ कलम एक एक सौ सैतालीस एक सौ अड़तालीस एक सौ उन पचास, तीन सौ चौरानवे तीन सौ पचासी तीन सौ छब्बीस तीन सौ चौबीस पाँच सौ चार पाँच सौ छह भादवी की विभिन्न धाराओं सहित मामले दर्ज है यह कार्रवाई जिला ग्रामीण पुलिस अधीक्षक डॉक्टर हरी बालाजी एन अपर पुलिस अधीक्षक श्याम घुगे उप विभागीय अधिकारी अबदागिरी के मार्गदर्शन में थानेदार सदानंद मानकर पीएसआई मनोज कदम विनोद राउत प्रमोद चौधरी दीपक राउत गणेश बेलोकार जयसिंह सिंह चौहान कमलेश मुराई, सचिन होले नाजिम शेख विवेक ठाकरे शुभम मारकंड वैभव ठाकरे मंगेश फुकट आदियों द्वारा की गयी है काल परतोळा शहरामध्ये आमचे काही कर्मचारी अधिकारी यांना आम्ही जे की परत परतवाळा पोलीस स्टेशनच्या अंतर्गत राहणारे काही बदमाश आहेत जे रेकॉर्डर गुन्हेगार आहेत त्यांनी स्टेशन अक्षलपूर येथे एक गुन्हा केला होता मध्य आपण पाहिलेला होता पवन गुंदिला यांच्यावर हल्ला केला होता त्या गुन्ह्यातले आम्ही काल तीन आरोपी काल पोलिसांच्या मदतीने या ठिकाणी जेरबंद केले आणि स्टेशन अशापूरला हँडओ केले जयकुमार घिया के साथ पंकज साबू विदर्भ न्यूज परतवाडा